अगर आपको कमर में दर्द है, ठीक है, तो हमेशा ये ध्यान रखो कि आपके पेट में दिक्कत होगी तो ही आपके कमर में दिक्कत होगी, ठीक है। जो आपने खाया वो डाइजेस्ट नहीं हुआ तो इन्फ्लेमेशन बॉडी में आएगी, ठीक है। फॉर्म रोलर हुआ या स्ट्रेचिंग हुई जरूर करना है। ओके। इस साइड घूम जाओ। सीधा लेटो, नीचे आ जाओ। इजी, रिलैक्स। बैठो। इजी, रिलैक्स। ढीला छोड़ो, गर्दन ढीली छोड़ो। हाँ, ओके। तो अपने डाइजेशन को ठीक रखो। खड़े हो जाओ। ओके, आ जाओ, काट दो।